राइट गाइस, देखिए मार्केट से आने के बाद मैं अपनी गाड़ी क्लीन करने बैठा। चैन में कितनी गंदगी थी भाई, अभी जाके थोड़ा बहुत साफ़ हुई है, देखो क्लीन हुई है। और नीचे देखो गंदगी, ये भाई इतनी गंदगी होती है ना, अभी इधर जमी है देखो बहुत ज़्यादा, ये निकल ही नहीं रही भाई। एक तो यहाँ सो गाइस, प्रदीप कर रहा है मेरी मदद गाड़ी धोने में, ठीक है, क्योंकि मेरे राइट हैंड में पेन भी हो रहा है, तो प्रदीप थोड़ी हेल्प कर रहा है मस्त करके। गुड्डू वेल्डर तो है बंद एक्चुअली, आजकल रोज़ चल रहे हैं ना, तो टाइमली निकल जा रहे हैं वो लोग। अभी अब मैं नीचे लेमिनेशन का पता कर लेता हूँ, नहीं होगा तो काम क्या ही कर सकते हैं, वापस चले जाएंगे, है ना। सो हे व्हाट्सअप फैमिली, क्या हाल चाल। सो हेलो फैमिली, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप सभी लोग। वेलकम बैक टू माय ब्रांड न्यू वीडियो। आई होप कि आप सभी लोग ठीक होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो आज के ब्लॉग की शुरुआत हो रही शाम को 6 बजे। एक्चुअली आज मैं जा रहा हूँ अपने इसमें कटर करवा के एक छेद करवाना है, ताकि यहाँ से ऑयल ड्रेन हो सके। बाकी इधर आ गया जग्गा डाकू, आज इसने काम करना पड़ेगा करके छुट्टी करी। इसके चेहरे से लग रहा है कहीं ये बीमार है, देखो ये तो मुझे पता है कि बीमार है। डेली दारू बियर पी रहा, मतलब भाई इनको रोग लगेगा क्या होगा बताओ। यहाँ बिना दारू के रोग लग रहा है, डेली दारू पी रहा है, डेली। मजाक कर लो, डेली मजाक कर रहे हो यार। छत में पीता है जाके, छत में, वो भी किसके साथ, एप्पल। क्यों मजाक कर रहे हो। एक वो आ गया, वो दीपा डाकू चल रहा है घूमने। आज हम ले जाएंगे, मैं चलाऊंगा सिर्फ, चल बड़ी 100 की स्पीड में भागेगी, बड़ा घूमने किधर, चल 500 रुपये खर्च होंगे बस। सॉल राइट गाइस, अभी निकल चुके हैं हम। आगे आपने देखा होगा बंदा कैसे कट मार रहा था ज़बरदस्ती का, जबकि मुझे पता है मैं हॉर्न भी दे रहा हूँ उसको, फिर भी कट ले रहा है। ऐसे ही होता है जब लड़की साथ में बैठे रहती है ना, ऐसी छपरीगिरी दिखाते हैं। और मौसम हो रखा है एकदम कैड़ा बोले तो बारिश वाला, ठीक है। थोड़ा मेरे शब्द कुछ अलग रहते हैं, मतलब मीनिंग समझ जाया करो। तो अभी मैं मार्केट के लिए निकल रहा हूँ। मैं जाने वाला हूँ बरसाती नहर गुड्डू वेल्डिंग के पास। मैंने जो इंजन गार्ड है उसको थोड़ा सा कटिंग करवाना है, और जो मेरी इस पर लेमिनेशन है रैपिंग, वो मेरे को हटानी है। तो मैं यहाँ से ले लूँगा लेफ़्ट, मैं निकलूँगा, ये कौन सा रोड बोलते हैं इसको यार, वो भूल गया मैं, नाम भूल गया इधर का, ठीक है जो भी है यार। यहाँ से सीधे निकलूँगा मैं तिकोनिया पे, नाम ही याद नहीं आ रहा अभी मेरे को, भूल जाता हूँ मैं। सो ये देखो भाई, इसके नीचे ना एक्चुअली नहर है, तो यहाँ थोड़ा सा सुनसान रहता है, ट्रैफिक कम रहता है, तो यहाँ से आ जाता हूँ मैं हमेशा शॉर्ट लेके, ट्रैफिक से बचते हुए। थोड़ा सा आपको लंबा पड़ता है, लेकिन आप ट्रैफिक के और शोर शराबे से बच जाते हैं। भाई आ चुके हैं नैनीताल हाईवे पे, और यहाँ है चहल पहल अच्छी खासी। आज थोड़ा सा ना मौसम ठंडा ठंडा है, ऐसा लग रहा है कि पहाड़ों में या कहीं भी मतलब बारिश हो रखी है अच्छी खासी, तो ऐसा लग रहा है, मतलब फील हो रहा है, क्योंकि मौसम बहुत अच्छा है। दिन में बहुत ज़्यादा गर्मी थी, अभी ठंडी हवा है, अच्छा है मौसम, बढ़िया सा प्यारा प्यारा मौसम है भाई, प्यारा प्यारा मौसम। आगे बन रही है देखो रील, ऐसे मौसम में तो हर कोई रील बनाता है भाई। दिन में गर्मी हमारी रेल बना रही है, और अभी ऊपर से लेना पड़ेगा कट, यहाँ से ले लूँगा, पुलिस वाले चालान कर देंगे शॉर्टकट के चक्कर में अभी, ठीक है ना। यू टर्न लेने के लिए गोल राउंड घूमना पड़ेगा। तो पहुंच चुके हैं भाई बरसाती नहर। अब अंदर ढूंढते हैं गुड्डू वेल्डिंग को। वैसे दुकान तो मैं देखी है, मैं भूल जाता हूँ, एक तो बहुत सारी दुकानें होती हैं ना, गाड़ियाँ वाड़ियाँ लगे रहती हैं, अंदाज़ा ही नहीं आता है। सो भाई गुड्डू वेल्डर तो है बंद एक्चुअली, आजकल रोज़ चल रहे हैं ना, तो टाइमली निकल जा रहे हैं वो लोग। अभी अब मैं नीचे लेमिनेशन का पता कर लेता हूँ, नहीं होगा तो काम क्या ही कर सकते हैं, वापस चले जाएंगे, है ना। बट मैं अपने काम के लिए आया था, तो काम के लिए तो निकलना ज़रूरी है, ऐसा नहीं है कि नहीं निकलना चाहिए, है ना। साथ दोनों काम नहीं हुए, हो गया है मोए, क्योंकि अगला भाई भी यहाँ है ही नहीं। एक्चुअली आजकल रोज़े चल रहे हैं ना, तो लोग टाइम से चले जा रहे हैं, तो दिक्कत हो रही, अदरवाइज़ तो हो ही जाता मेरा काम, बट अभी नहीं हो पाएगा, ठीक है। अभी थोड़ा सा नीचे से घूमते हुए निकल लेते हैं। ये एक तो रोड पूरा तोड़ रखा ना, नया बनाएंगे इसको, पता नहीं कब बनेगा। बहुत हालत ख़राब हो रही भाई इसमें, बहुत ज़्यादा हालत ख़राब, धूल धक्कड़ अलग है इसमें।
और गाड़ी चलाने में हालत अलग ख़राब हो रही, गाड़ी की भी हालत खस्ती हो जाएगी ऐसे में। ये देखो भाई, खतरनाक खतरनाक भाई, खतरनाक। यहाँ से अंदर ले लेते हैं भाई, ये शॉर्ट रास्ता है पटेल चौक से। सो भाई ट्रैफिक के चलते परेशान हो जाते हैं यार यहाँ हल्द्वानी में भाई, और कुछ नहीं, ट्रैफिक तगड़ा रहता है। वापस ही आने में भी इतना ज़्यादा टाइम लग जाता है ना, पूछो ही मत। इंडिकेटर खुला ही है मेरा। अच्छा, अभी तक देखो इनने चैन नहीं हटाई थी, अभी अभी चैन हटा दी। मेरे को इतना लंबा यू टर्न मारना पड़ा। ओए होए, ये भाई बड़ी मुश्किल से ये अगला बंदा पुलिस वाला दिखा मुझे हेलमेट पहने हुए, अदरवाइज़ तो ये पहनते ही नहीं है। मेरा ये वाला हेलमेट ना बहुत ज़्यादा टाइट हो गया है यार भाई, इसकी वजह से भाई इतना हेयर फॉल होता है ना, हेलमेट पहने रहो तो बहुत तगड़ा हेयर फॉल होता है भाई। सारे बाल ना बिल्कुल ऐसे टूटते हैं, तगड़े तगड़े। एक तो जब मैं मुंबई था अच्छा खासा हेयर फॉल हो गया था, उसके बाद मेडिसिन चल रही है कंटिन्यू 3-4 साल से, और ज़्यादा दिक्कत। तो अब मेरे को फिर से यू टर्न लेना है यहाँ पे। यहाँ पर काम है भाई। अभी मैंने पीछे देखा ना भाई, यहाँ रामलीला भी लगी है, नीचे आवाज़ आ रही थी। फिर मैंने कहा भाई ये कौन चिल्ला रहा है लेडीज़ जैसा। मैंने कहा पता नहीं क्या हुआ, ये देखो कैसे खड़ी कर रखी है बाइक। तो पीछे देखा, मैंने कहा यार महिला रामलीला लगी है, हीरानगर मंच में लगी है। जिसको आना है ना आ सकता है भाई देखने के लिए, ठीक है। हीरानगर उत्थान मंच। और मौसम सही हो रखा है, बस ओले वोले ना गिरे, बारिश वारिश हो जाए कोई दिक्कत नहीं है। बारिश तो इंद्रदेव की कृपा है, बट ये ओला वृष्टि पता नहीं किसकी कृपा है भाई। कौन नाराज चल रहा होता है पता नहीं। सारी फसल नष्ट हो जाएगी अगर ओले गिरे तो। भाई ये खट्टे डकार कब बंद होंगे मेरे, ऐसा होता ना बिल्कुल वापस ही निकल जाएगा पता नहीं सब। एक तो ओए होए रोड कैसी है हमारे, ये देखो ये पहुंच गए भाई होटल। लगाते हैं गाड़ी, गाड़ी वॉश भी करनी है यार। देखते हैं टाइम निकाल के आज क्या होता है। फ्यूल भी टिप टिप कर रहा है भाई, फ्यूल भी ख़त्म है, सब ख़त्म है, सब ख़त्म। राइट गाइस, देखिए मार्केट से आने के बाद मैं अपनी गाड़ी क्लीन करने बैठा। चैन में कितनी गंदगी थी भाई, अभी जाके थोड़ा बहुत साफ़ हुई है, देखो क्लीन हुई है। और नीचे देखो गंदगी, ये तो इतनी गंदगी होती है ना, अभी इधर जमी है देखो बहुत ज़्यादा, ये निकल ही नहीं रही भाई। एक तो यहाँ हाथ वाथ नहीं पहुँच रहा ना, पूरा देखो कितना गंदा हो रखा है। ये देखिए चैन वैन साफ़ करी थी, देख रहे हो डीजल से पूरा कितना गंदा हो रखा है। एक्चुअली यहाँ प्रेशर का पानी नहीं हो पाता ना, तो ढंग से वॉश भी नहीं हो पाती। इधर देखो ब्रेक सिलेंडर में पूरा जमा हुआ है सब गंदगी। ऑफ रोडिंग करके ना गाड़ी की रेड पड़ जाती है यार। ये देखो नहला दो लव ठाकुर ब्लॉक्स को, नहलाओ नहलाओ नहलाओ। इसको जा पानी बंद करके आ जा, पानी बंद करके। सो गाइस प्रदीप कर रहा है मेरी मदद गाड़ी धोने में, ठीक है, क्योंकि मेरे राइट हैंड में पेन भी हो रहा है, तो प्रदीप थोड़ी हेल्प कर रहा है। मस्त करके इसको फटाफट वॉश करते दोनों लोग मिल मल के, ठीक है। उसके बाद मिलेंगे आप लोगों से। बाहर से शोर शराबा तगड़ा आता है यार रात को भी इधर। फटाफट इसको वॉश करते बढ़िया करके। तो गाइस गाड़ी वॉश कर रहे थे, बिट्टू भाई, सोनू भाई और मंगोली साहब आ गए थे।
तो मंगोली साहब की गाड़ी ये खड़ी है। तो अभी वॉश भी हो चुकी है अपनी गाड़ी। आप थोड़ी देर में मिलते हैं इसको, ठीक है। कपड़ा वपड़ा सब सुबह ही मारेंगे इस बात बढ़िया करके। तो वो भी गाड़ी की नहला दिया तो बढ़िया करके चमक आ गई। ये देखो, ये देखो, नहीं होगी गाड़ी बिल्कुल भी। इतना तो हम खुद नहीं नहाते हैं जिससे हम गाड़ी को नहला रहे हैं। सो ऑल राइट गाइस, गाड़ी धोने में बहुत ज़्यादा टाइम लग गया। अभी हो चुका है आपका 11:30। तो अभी क्या करते हैं, रेस्ट करते हैं। बाकी आप सभी लोगों का प्यार और सपोर्ट बना रहे, बस यही है। और कैंपिंग वाले वीडियोज कैसे लगे आप लोगों को बताना। अगर आप लोग सजेशन करोगे तो हमेशा कैंपिंग वाली वीडियो ही आएंगी और ट्रैवल की आएंगी और डेली ब्लॉग्स बताइएगा आप लोग। तो मिलते हैं फिर से एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।